आई है राष्ट्रीय लेवल की। तो सुनो, जो स्पोर्ट्स में अच्छा है ना उसको मत भेजना, जिसका डिसिप्लिन अच्छा है उसको मत भेजना, जो ड्रिल वाला है उसको मत भेजना, जो एनएसजी से आया है उसको मत भेजना, इसको नहीं भेजना, इसको नहीं भेजना। मैंने बोला सर फिर भेजना किसको है? मुझसे कहते हैं जिनका डिसिप्लिन खराब है ना, जिनको रेडिंग ब्लैकिंग वाले जो खतरनाक बने हैं, कि उनको भेजो राष्ट्रीय। Правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, стерлага я мог тебя взять, но ты не моя.